तो दोस्तों एनटीपीसी सीबीटी 2 लेवल 532 के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं। गुवाहाटी जोन को छोड़ करके सभी जोन के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं। अब आप लोग को इंतज़ार है तो केवल आंसर की का, जिससे कि आप टाइपिंग टेस्ट और साइको की तैयारी कर सके और आप अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे होंगे। तो एक पेपर कटिंग है जिसमें देखिए कि इस टाइम उपस्थिति को लेकर के रेलवे ने ये दिया है कि लगभग 79.09% उपस्थिति रही। 17 तारीख को ये सारी पेपर कंप्लीट हो गए हैं, ये सारा डिटेल दिया गया है। और उपस्थिति जो रही 79, लगभग मान लीजिए कि 75 से 80 के बीच में उपस्थिति रही है, जो कि बहुत ही बढ़िया उपस्थिति होती है। तो अब बात करते हैं कि आंसर की कब तक आएगा। तो इसके दो चांस हो सकते हैं। पहला ये है कि हो सकता है कि गुवाहाटी जोन का जो एग्ज़ाम अभी पोस्टपोन्ड किया गया है नेचुरल डिजास्टर के कारण, जो वहाँ पे आपदा आई है, बाढ़ और भूस्खलन जैसी समस्या आई है, जिसकी वजह से यातायात सुविधाएं वहाँ पे, साधन यातायात के बंद हैं, जिसकी वजह से अभी टाइम लगेगा। तो हो सकता है कि रेलवे उसका भी पेपर कराने के बाद आंसर की जारी करे, और ये भी हो सकता है कि बाकी जितने जोन हैं सबका आंसर की जारी करके कट ऑफ लिस्ट दे दे, बाद में गुवाहाटी का करवा लिया जाए बाद में। तो दोनों चांस बनते हैं। अगर पहले होता है, अगर पहले बाकी लोग ये जोन हैं उनका आंसर की दिया जाता है, तो आपके आंसर की और रिजल्ट आने के काफ़ी अच्छे चांस हैं कि बहुत जल्दी आ जाएं। अन्यथा गुवाहाटी का अभी तो लगभग जुलाई तक, जुलाई के फर्स्ट वीक तक होने के चांसेस हैं। अगर ये सारी आपदाएं, ये प्रॉब्लम सॉल्व कर ली जाती है तो जुलाई के फर्स्ट वीक में होने के चांसेस हैं। तो थोड़ा सा वक्त लगेगा अगर ऐसा होता है, लेकिन चांसेस ज़्यादा है कि रिजल्ट पहले आ जाए, आंसर की पहले आ जाए। तो आप लोग तैयार रहिएगा, क्योंकि जल्द से जल्द ये प्रक्रिया जो रेलवे कर रही है बहुत फास्ट कर रही है। तो चांसेज हैं कि अगर ये पहले करती है, गुवाहाटी एग्ज़ाम के पहले करती है, तो बहुत जल्दी आंसर की और रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद जो आपका ऑब्जेक्शन रेज का जो प्रॉब्लम है वो भी आप कर सकते हैं, और जल्द ही आपका कट ऑफ मार्क्स भी आ जाएगा। तो कहने का मतलब है ये सारी प्रक्रियाएं बहुत जल्दी होने वाली हैं। तो आप लोग अपने तैयारी को जारी रखिएगा। जो साइको के टेस्ट देना है और जो टाइपिंग टेस्ट देना है उसकी तैयारी आप लोग जारी रखिएगा। चांस है कि ये साइको का पेपर और टाइपिंग टेस्ट का पेपर जुलाई के सेकेंड वीक तक स्टार्ट हो जाए, जैसा कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल रही है। रेलवे जिस तरह से एक्टिव है, हो सकता है कि सेकेंड वीक तक हो जाए। तो बाकी यही इन्फॉर्मेशन आपको देना था। बाकी नेक्स्ट वीडियो में अगले इन्फॉर्मेशन के साथ हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन होती है उसकी वीडियो अपलोड होने के बाद आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।